कदे साडा ननकाणा साहब हुंदा सी, कदे साडा सिख राज हुंदा सी, किसे दिन नू ए वी आपां कहांगे कि दुनिया ते पंजाब भी हुंदा सी ते दुनिया ते सिख भी हुंदा सी। 98% पंजाब दे लोक आटा दाल स्कीमां च गवाचे हुए आ ते मैनू नहीं लगदा अजे किते निकलदे नजर आउणगे। और जिन्हां ने पंजाब दे वारस बनना सी उन्हां नू नशियां च गलतान कीता गया, सरदारां दे पुत नाचियां दे मगर लग के नचार बना दिते गए। हरिमंदर साहब नूं कुछ होर बनाउण नूं फिरदे आ, गुरुद्वारा डांग मार साहिब मंदिर बन गए, होर कई घटनावां वापर गईआं, काली देवी दे मंदिर बना दिते। ਇੱਥੋਂ ਤੱਕ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਇਹ ਨੀਚ ਹਰਕਤਾਂ 'ਚ ਗਿਰ ਚੁੱਕੇ ਨੇ ਵੀ ਆਪਣੀ ਖੱਲ ਬਚਾਉਣ ਲਈ ਇਹ ਗੁਰੂ ਘਰ ਦਾ ਕੁਝ ਵੀ ਕਰ ਸਕਦੇ ਆ। ਧਰਮ ਬਹੁਤ ਦੂਰ ਰਹਿ ਗਿਆ, ਰਾਜਨੀਤੀ ਜਿਹੜੀ ਉੱਪਰ ਚੜ੍ਹਦੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ। ਇਹਨੂੰ ਮੈਂ ਰਾਜਨੀਤੀ ਨਹੀਂ ਕਹਾਂਗਾ, ਬਾਦਲ ਕਹਿੰਦੀ ਨੀਚ ਨੀਤੀ ਕਹਾਂਗਾ। ਬਾਦਲ ਕੋੜਮਾ 6 ਜੂਨ ਨੂੰ ਹਰ ਨੌਜਵਾਨ ਨੂੰ ਅੱਤਵਾਦੀ ਵੇਖਦਾ ਜਿਹਦੇ ਸਿਰ 'ਤੇ ਦਮਾਲਾ ਹੋਵੇ। ਔਰ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਟਾਸਕ ਫੋਰਸ ਗੁੰਡਾ ਬ੍ਰਿਗੇਡ ਡਾਂਗ ਫੇਰਦੀ ਹੈ 6 ਜੂਨ ਨੂੰ, ਆਏ 6 ਜੂਨ ਨੂੰ ਫਿਰਦੀ ਹੈ ਜੀ। ਹੁਣ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਪਰਸੋਂ ਚੌਥ ਨੂੰ ਵੇਖ ਹੀ ਲੈਣਾ ਕੀ ਹੋਣਾ। ਪਹਿਲਾਂ ਗੁਰਬਾਣੀ ਦੀ ਪੋਥੀ ਫੜ ਕੇ ਕਹਿੰਦੇ ਜੀ ਦੋਸ਼ੀ ਅੰਦਰ ਦਿਆਂਗਾ, ਅਤੇ ਹੁਣ ਉਹੀ ਕੈਪਟਨ ਉਹ ਅੱਖਾਂ ਮਿੱਟੀ ਬੈਠਾ ਹੈ ਜੀ, ਉਹ ਬੇਅਦਬੀਆਂ ਅਤੇ ਉਹਦੀ ਕੰਨ 'ਤੇ ਜੂ ਨਹੀਂ ਸਰਕਦੀ। ਜੇ ਇੰਦਰਾ ਗਾਂਧੀ ਨੇ ਅਟੈਕ ਕੀਤਾ, ਕਾਂਗਰਸ ਨੇ ਕੀਤਾ, ਤੇ ਕਰਵਾਇਆ ਕਿੰਨੇ? ਜਿਹੜੇ ਬੀਜੇਪੀ ਦੇ ਭੀਸ਼ਮ ਪਤਾਮਾ ਵਾਜਪਾਈ ਵਰਗੇ ਤੇ ਡਵਾਨੀ ਵਰਗੇ, ਉਹ ਉਦੋਂ ਜਲੂਸ ਕੱਢ ਕੱਢ ਕੇ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਫੌਜ ਭੇਜੋ ਦਰਬਾਰ ਸਾਹਿਬ ਤੇ। 8 ਮੀਟਿੰਗਾਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ, 8 ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ 6 ਮੀਟਿੰਗਾਂ ਬਾਦਲ ਆਪ ਕਰਦਾ ਹੈ। ਇਹੀ ਬਾਦਲ ਕੋੜਮਾ ਅਟੈਕ ਕਰਾਉਣ ਵਾਲਾ ਆ, ਤੇ ਇਹੀ ਅੱਜ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਜੀ ਕਾਂਗਰਸ ਨੇ ਕੀਤਾ। ਇਹ ਦੋਵੇਂ ਮਿਲੇ ਹੋਏ ਨੇ, ਇੱਕ ਕਾਤਲ ਹੈ ਤੇ ਇੱਕ ਮਕਤੂਲ ਹੈ। ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਕੁੱਤੇ ਦਾ ਸੁਭਾਅ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਚੱਕੀ ਚੱਟਣ ਵਾਲੀ ਆਦਤ ਜਾਂਦੀ ਨਹੀਂ, ਪਰ ਇਹ ਤੇ ਬੰਦੇ ਨੇ ਸੋਚਣਾ ਵੀ ਜਿਹਨੂੰ ਚੱਕੀ ਚੱਟਣ ਦੀ ਆਦਤ ਪੈ ਗਈ ਉਹਨੂੰ ਰਾਜ ਤੇ ਕਿਉਂ ਬਿਠਾਉਣ ਦੀ ਲੋੜ ਪਈ? ਸੱਪ ਜ਼ਹਿਰ ਉਗਲਦਾ ਹੈ ਤੇ ਸਿਆਣਾ ਬੰਦਾ ਨੂੰ ਦੁੱਧ ਕਿਉਂ ਪਾਵੇ? ਹਰ ਇੱਕ ਇਨਸਾਨ ਦੀ ਸ਼ਰਧਾ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦੀ ਬਾਣੀ 'ਤੇ ਹੈ, ਪਰ ਜਦੋਂ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦੇ ਅੰਕਾਂ ਨੂੰ ਗਲੀਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਖਿਲਾਰ ਦਿੱਤਾ ਜਾਵੇ, ਸੋਚ ਕੇ ਵੇਖਣਾ, ਜਦੋਂ 328 ਸਰੂਪ ਗੁੰਮ ਹੋ ਜਾਣ, ਜਾਂ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦੀ ਬਾਣੀ ਨੂੰ ਅੱਗ ਲੱਗ ਜਾਵੇ, ਜਾਂ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦੀ ਬਾਣੀ ਨੂੰ ਗਲੀਆਂ ਵਿੱਚ ਖਿਲਾਰ ਦਿੱਤਾ ਜਾਵੇ, ਜਾਂ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦੀ ਬਾਣੀ ਦੇ ਉੱਪਰ ਕੋਈ ਆ ਕੇ ਬੀੜ ਦੇ ਉੱਪਰ ਬੈਠ ਜਾਵੇ, ਤਾਂ ਕਿੱਦਾਂ ਦਾ ਮਾਹੌਲ ਹੋਏਗਾ? ਉਹ ਸਮਾਂ ਕਿੱਦਾਂ ਦਾ ਲੱਗਦਾ ਹੋਏਗਾ ਵੀ ਜਿਸ ਨੂੰ ਰੱਬ ਬਣ ਕੇ ਮੰਨਿਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਰੱਬ ਮੰਨਦੇ ਨੇ ਲੋਕ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦੀ ਬਾਣੀ ਨੂੰ, ਤਾਂ ਇੱਦਾਂ ਦੇ ਲੋਕ ਵੀ ਸਮਾਜ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੈਗੇ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦੀ ਆੜ ਲੈ ਕੇ ਇੱਦਾਂ ਦੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਕਰਦੇ ਨੇ। ਅਜਿਹੇ ਸਮੇਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਵੇਕੀ ਦੇ ਨਾਲ ਬਹੁਤ ਸਿੰਘ ਬੋਲਦੇ ਨੇ ਅਤੇ ਅੱਗੇ ਆਉਂਦੇ ਨੇ। ਇਸ ਟਾਈਮ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਮੌਜੂਦ ਨੇ ਬਲਦੇਵ ਸਿੰਘ ਜੀ ਵਡਾਲਾ, ਸਿੱਖ ਸਦਭਾਵਨਾ ਦਲ ਤੋਂ ਨੇ। ਆਪਾਂ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਵੀਰ ਜੀ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ ਜੀ। ਵੀਰ ਜੀ, ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਪ੍ਰਬੰਧਕ ਸੁਧਾਰ ਲਹਿਰ ਇਹ ਲਫ਼ਜ਼ ਹੈ, ਇੱਥੋਂ ਇਹੀ ਜਾਣਕਾਰੀ ਮਿਲਦੀ ਲੱਗਦੀ ਹੈ ਵੀ ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਪ੍ਰਬੰਧਕਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਸੁਧਾਰ ਕਰਨ ਦੀ ਲੋੜ ਹੈ ਗੁਰਦੁਆਰਿਆਂ ਦੇ ਪ੍ਰਬੰਧ ਦੇ ਵਿੱਚ? ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਪ੍ਰਬੰਧ ਸੁਧਾਰ ਲਹਿਰ ਦੀ ਲੋੜ 100 ਸਾਲ ਪਹਿਲਾਂ ਨਰੈਣੂ ਮਹੰਤਾਂ ਦੀਆਂ ਕੋਝੀਆਂ ਹਰਕਤਾਂ ਇਵੇਂ ਦੀਆਂ ਹੀ ਸਨ ਕਿ ਗੁਰੂ ਘਰ ਦੀ ਮਾਣ ਮਰਿਆਦਾ ਮਿੱਟੀ ਕਰਨੀ, ਨੁਕਸਾਨ ਕਰਨਾ, ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਨੱਥ ਪਾਉਣ ਵਾਸਤੇ ਸ਼ਹੀਦ ਭਾਈ ਲਛਮਣ ਸਿੰਘ ਸਾਕਾ ਨਨਕਾਣਾ ਸਾਹਿਬ, ਇਹ 100 ਸਾਲ ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ ਚੱਲੀ। ਅੱਜ ਜਿਹੜਾ ਰਾਹ ਕਦੇ ਪ੍ਰਿਥੀ ਚੰਦਾ ਨੇ ਜਾਂ ਸੀਆਂ ਮਸੰਦਾ ਨੇ ਫੜਿਆ ਸੀ, ਨਰੈਣੂ ਮਹੰਤਾ ਨੇ ਫੜਿਆ ਸੀ, ਉਹੀ ਰਾਹ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਪ੍ਰਬੰਧਕ ਕਮੇਟੀ ਅਤੇ ਕਾਬਜ਼ ਬਾਦਲ ਕੋੜਮੇ ਨੇ ਫੜ ਲਿਆ। ਹੁਣ ਇਹ ਬਾਦਲ ਕੋੜਮੇ ਦੇ ਸਫਾਈ ਵਾਸਤੇ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਪ੍ਰਬੰਧ ਸੁਧਾਰ ਲਹਿਰ ਦੀ ਲੋੜ ਮੁੜ ਪਈ 2016-22 ਮਾਰਚ ਨੂੰ ਅਨੰਦਪੁਰ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਧਰਤੀ ਦੇ ਉੱਤੇ ਹੋਲੇ ਮਹੱਲੇ ਵਾਲੇ ਦਿਨ ਸਿੱਖ ਸਦਭਾਵਨਾ ਦਲ ਦੀ ਸਥਾਪਨਾ ਕਰਕੇ ਅਤੇ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਪ੍ਰਬੰਧ ਸੁਧਾਰ ਲਹਿਰ ਦੀ ਮੁੜ ਉਹਦੀ ਜਿਹੜੀ ਹੀ ਆਰੰਭਤਾ ਕੀਤੀ ਗਈ। 100 ਸਾਲ ਪਹਿਲਾਂ ਨਰੈਣੂ ਮਹੰਤਾਂ ਤੋਂ ਗੁਰਦੁਆਰੇ ਆਜ਼ਾਦ ਕਰਾਉਣ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਸੀ ਗੁਰੂ ਪੰਥ ਦੀ ਚੜ੍ਹਦੀ ਕਲਾ ਵਾਸਤੇ। ਅੱਜ ਨਰੈਣੂ ਮਹੰਤਾਂ ਦੇ ਵਾਰਸ ਬਾਦਲ ਕੋੜਮੇ ਤੋਂ ਆਜ਼ਾਦ ਕਰਾਉਣ ਦੀ ਲੋੜ ਹੈ, ਇਸ ਲਈ ਇਹਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਪਈ।
राजनीति है जिहड़ी है वह इंज नहीं लगता भी गुरद्वारियां दे उपर बुरी तरह जिहड़ी हैगी उह काबज हो चुकी है, जदकि धर्म नूं मन के चलना सी, राजनीति नूं पैरां दे थले ला के चलना सीगा। राजनीति कोई माड़ी चीज़ नहीं हैगी, पर धर्म दे नूं नाल लैके चलना सी। धर्म बहुत दूर रह गया, राजनीति जिहड़ी उपर चढ़दी जा रही है। इहनूं मैं राजनीति नहीं कहांगा, बादल कहिंदी नीच नीति कहांगा, क्योंकि राजनीतिक बंदे गिरे, पर जे बाबर नूं जाबर किया तो बाबर भी सुधर गया। जे किधरे जहांगीरां नूं गल चली तो वह भी कितें ना कितें उन्हां अपनियां गलतियां मन्नियां, औरंगजेब वर्गियां ने अपनियां गलतियां कबूलियां, ये कह सकदे हो राजनीति सी। पर ये तां नीच नीति ते उतर आए ने, उन्हां नूं वी मात पा गए ने। इसलिए बादल क्या दी गुरु घरां दे उत्ते राजनीति नहीं, ये नीच नीति है जिन्हों ये विच्चों कढ़ना बहुत जरूरी है। तो दूसरा पक्ष श्री अकाल तख्त साहिब जी नूं राजनीति तो लांभे करके गुरु हरगोबिंद साहब जी वल्लों बख्शिश होई सिख नीति का आगाज़ करना भी बहुत जरूरी है। श्रोमणी अकाली दल सी जिहड़ा खून दे विच्चों निकली हुई एक जिहड़ी आपां कह सकदे जथेबंदी सीगी, पर अज तुसीं कित्थे खड़ी देखदे हो? अज उहनूं मैं इह वी कह सकदा कि श्रोमणी अकाली दल दा भोग पा के बादल दल बन गया। अकाली दल जिहड़े ने उह साडे वर्गे तुहाडे वर्गे आ जिहड़ी सिख संगत आ उह आ अकाल नूं मन्नण वाले, ते जिहड़ा बादल कोड़मा उत्थे कब्जा करी बैठा है इह अकाली दल नहीं आ, इह बादल दल आ। ते बादल दल दे विच शराबी, कबाबी, अयाशी, भ्रिष्ट, चिट्टा वेचण वाले सब उह अकाली दल मन्ने जांदे आ। पर इत्थर ते उह कहा जांदा ना कमल ज्यों माया जल विच है अलेप सदा, सब दा स्नेही चाल सब तो निराली है, करके कमाई खावे मंगना हराम जाने, भाणे विच विपदा नूं मन्ने खुशहाली है, स्वार्थ तो बिना गुरद्वारियां दा चौंकीदार, धर्म दे जंगली चढ़े मुख लाली है, पूजे ना अकाल बिन होर कोई देवी देव, सिंह दशमेश का सो कहिए अकाली है। ये है अकालियां दे नाल संबंधित। जिहड़ी ये बादल दलियां दी गल है वह सरदार कपूर सिंह वधिया कह गए, श्रोमणी हमारी रहे सेवा चंदा जारी रहे, संघ नाल जारी रहे थले आरिया समाज के, पंथ की ना बात चले लूट दोनों हाथ चले संघ साज बाज के। ये बादल दलियां दियां जिहड़ियां नीच हरकतां ने ओह ने श्रोमणी अकाली दल, तां हुण लभना पएगा, बहाल करना पएगा, उहदा भोग बादल दलियां ने पा दिता है। जिवें आपां गल करदे हां जी, जून महीना आउंदा है, जून महीने दे विच हिरदे रे जिहड़े ने हिरदे ने बरुंदरे जांदे ने, है ना। पहलां जिहड़ी सीगी उह अकाली दलां दे किन्नू कहा जा रहा सीगा, अकाली दल दे वल्लों कहा जा रहा सी वी कांग्रेस ने अटैक करवाया, ते हुण जिहड़ी गल जून महीने दे विच आ जांदी है कांग्रेस वाले कह दिंदे ने वी अकालियां ने बेअदबी करवाई है। इह इसे तरह सिस्टम चलदा रहूगा वी जून महीने दे विच इहनां नूं चार सालां बाद याद आ जांदी है? इह सिस्टम उहनां चिर चलदा रहूगा जिन्ना चिर अकाल तख्त साहिब बादल दलियां तो आजाद नहीं हो जाता, जां कह लिए नरोल धार्मिकता का रूप धारण नहीं कर जाता, क्योंकि जिन्ना चिर राजनीतिक रहणगे उन्ना चिर ये गल्लां चलदियां रहणगियां, चाहे इत्थे कांग्रेस होवे ते चाहे बीजेपी, चाहे उत्थे कैप्टन के बादल के होण, ये सब चट्टे वट्टे ने। जे इंदिरा गांधी ने अटैक किया कांग्रेस ने किया तो करवाया किने? जेडे बीजेपी दे भीषम पितामा वाजपाई वर्गे ते डवानी वर्गे वो उदो जलूस कढ कढ के कहिंदे ने कि फौज भेजो दरबार साहब ते, फिर अठ मीटिंगां हुंदियां ने, अठां दे विच्चों छे मीटिंगां बादल आप करदा है। यही बादल कोड़मा अटैक कराउण वाला आ, ते यही अज कह रहा जी कांग्रेस ने किया। ये दोवें मिले हुए ने, एक कातल है ते एक मकतूल है। सिखां लई तां दोवें ही जिहड़े ने ओह मारू ने। इंदिरा गांधी किरत घण सी, वह कह लिए कि ना अपने बाप की बनी, ना भैणा की, ना भरावां की, ना पति की, ना वो सिखां की किते हो सकी। अफसोस उन्हें तो जो किया दुश्मन के रूप में किया, पर इंदिरा गांधी तो वध नुकसान जे किसी ने किया वह बादल कोड़मे ने किया है, दरबार साहब का, अकाल तख्त साहब का, सिख कौम का, ना कि इंदिरा गांधी उन्ना नहीं कर सकी जिन्ना इस कोड़मे ने किया। उन्हें दुश्मन बन के किया है, इन्होंने अपने आप को फकरे कौम बना के किया है।
इस लिए वड्डे गुनाहगार ने। जिवें तुसीं सिख प्रचारक हो जी, लगातार लोगों विच विचरदे हो, लोग चोण की दी करन, क्योंकि कांग्रेस तो भी निराश हो चुके ने, अकालियां तो भी निराश हो चुके ने, चोण की करे अगला? देखो जी, ये लोगों ने वेखना, एक सियासी गल है कि पंजाब दे भले वास्ते बादल कैप्टन कैप्टन बादल इस दलदल चो निकलना है। पंजाब दे लोग सोचन उन्होंने किनू चुनना ते की करना। जिहड़ी गल असी करदे हैं, असी ये कहने कि पंजाब दे सिखो, तुसी श्रोमणी गुरद्वारा प्रबंधक कमेटी बादल क्या तो आज़ाद करा दिओ। उस कमेटी दे उत्ते किसी कैप्टन ते किसी बादल दा अधिकार नहीं होना चाहिए। वो निरोल धार्मिक संस्था होवे जिहदे लई असी घर घर जा के बेनतियां करदे हां ते कर भी रहे हां कि गुरद्वारा प्रबंध सुधार लहर दा हिस्सा बन के साडा साथ दिओ, तां जो चोणा साडे गल च पाईआं गईआं, चोणा सरकार कराउंदी है, लड़दे सियासी लोग ने, यह सब काहे दे गंद नूं साफ करन लई सानू सारिआं नूं अगे आउणा पऊगा। इसलिए साडा साथ दिओ, धार्मिक तौर ते सियासी तौर ते पंजाब दे लोग सोचण, उन्हां ने पंजाब नूं बचाउणा है, बच्चिआं नूं, भविख नूं, जां इस दल दल च रह के आउण वालिआं पुश्तां दा बेड़ा गर करना। कदे गुरु ग्रंथ साहिब जी दे अंक खिलारे जांदे ने, कदे 328 जिहड़ा सरूप ने वह पता ही नहीं लगता भी कितने चले गए ने, है ना। तुसी भी लगातार तुहाडी भी इत्थे जंग जारी है, डटे हुए हो तुसी, एक कुछ ही चाल नहीं चलिया जा रही, एक सियासत नहीं खेडी जा रही इस चीज़ के उपर भी? मैं फिर बेनती कर दिना, ये नीच हरकत कीतियां गईयां ते कीतियां जा रही ने। और जितों तक 328 सरूप महाराजिया का सवाल है, बादल क्या ने 328 सरूप चोरी वेचे ने? अफसोस, वो तो चोर बन गए चोरी वेच के। कैप्टन सरकार ने चोरां दा साथ दिता, इत्थे दा पुलिस प्रशासन कैप्टन दी कठपुतली है, उन्हूं कानूनां नालों वध प्यारा कैप्टन दे बुल हिलदे ने, वो चंगे लगदे ने, कानून कनान की कोई चीज़ नहीं रह गई। उदों बाद हेठलियां अदालतां दी गल करां, ते अज तो 36 साल पहला बादल क्या ने दरबार साहब ते फौज चाढ़न वास्ते अपना साला बीबी सुरिंदर कौर दा भरा लिया के ला लिया सी कमिश्नर, ते जेड़ा सीगा उदी बदली करके उनू जां छुट्टी घल दिता जां उनू लांबे तोर दिता गया, उही अज 36 साल बाद कीता गया। जदों 328 सरूपां दा केस अदालत विच लगदा है, पहला तां जज दी बदली कीती जांदी है, उदों बाद जज महीने की छुट्टी ते जांदा है, फिर वो 2-3 तरीकां च सुनवाई करदा है जी, अखीरी आके की कहिंदा है, सबूत सामने पए ने, दोषी मनी बैठा है, मैं गुनाह कीता है, असी शिकायतकर्ता कह रहे हैं कि साडे वल्लों मुकदमा दर्ज किया जाए, तो जज की तुसी स्टेटमेंट साडे को लै सकदे हो, वो कहिंदा जी ये मुकदमा बनता ही नहीं है। इतों तक इन्हों ने ये नीच हरकतों च गिर चुके ने भी अपनी खल बचाने लई ये गुरु घर का कुछ भी कर सकते हैं। और इत्थे बादल क्या गुरु पंथ तो वध अपनियां कुर्सियां प्यारियां ने, ते कैप्टन सरकार नू गुरु पंथ तो वध बादल कोड़मा प्यारा है, इसलिए सब चट्टे वट्टे मिले हुए ने। 7 महीनों तो असी इत्थे बैठे हाँ, ते तो तुसी आए हो जियो आया नू तुहाडे जरिए आवाज़ दिंदे आ, असी 7 साल भी बह जाएंगे, 70 साल भी बह जाएंगे, कोई दिक्कत नहीं, पर संगत जी सफलता ये तुहाडे आया ही होनी है। अगर 328 सरूपां दा इंसाफ तुसी ना लिया, तो आने वाले समय च एक वड्डा जिहड़ा नुकसान होने वाला सामने दिसदा है, वो तुहाडे तो झल्लिया नहीं जाना। जिवें राजनीति आगूआं ते लोक विश्वास कर लेंदे ने, पर जदों वोटां आउंदियां ने उदों पलटी वज जांदी है। जिवें सुखपाल खहरा भी अज दुबारा फिर कांग्रेस दे विच चले गए ने, ते पहलां कांग्रेस नूं किन्ना गलत भी आपां कह सकदे आ बोलदे रहे ने, 1984 दी गल भी करदे रहे ने भी अटैक कांग्रेस ने करवाया, ते इदां पलटी वज जाणी एकदम, इहनूं किवें देखदे हो? ये तो पंजाब दे लोक वेखण जी कि दल बदलू, तो दूजे तीजे जिहड़े बंदे ने उन्हां दा की तुसी करना, ये सवाल उही जवाब दे सकदे है ना, कि पहलां तुसी झूठ बोलदे सी कि हुण बोलदे हो, जां पहलां भी तुसी झूठ बोलिया ते हुण भी बोलदे हो, जिवें कैप्टन साहब करदे ने, पहलां गुरबाणी दी पोथी फड़ के कहिंदे जी दोषी अंदर देंगा, ते हुण उही कैप्टन
ਉਹ ਅੱਖਾਂ ਮਿੱਟੀ ਬੈਠਾ ਹੈ ਜੀ ਉਹ ਬੇਅਦਬੀਆਂ ਤੇ ਉਹਦੀ ਕੰਨ ਤੇ ਜੂ ਨਹੀਂ ਸਰਕਦੀ। ਇਸ ਲਈ ਇਹਨਾਂ ਸਵਾਲਾਂ ਦੇ ਜਵਾਬ ਤਾਂ ਇਹੀ ਦੇਣ ਕਿ ਇਹ ਨੀਚ ਨੀਤੀ ਤੇ ਕਿਉਂ ਉਤਰ ਆਏ ਨੇ, ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪੰਜਾਬ ਤੋਂ ਵੱਧ ਕਿਹੜੀ ਚੀਜ਼ ਚੰਗੀ ਲੱਗਦੀ ਹੈ, ਤੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਲੋਕ ਖੁਦ ਸੋਚਣ। ਜਿਵੇਂ ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦਾ ਇੱਕੋ ਵਾਰ ਆ ਦਰਬਾਰ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਉਹਦਾ ਮੈਂ ਕੀਰਤਨ ਵੀ ਕਰਦਾ ਰਿਹਾ, ਅੱਜ ਵੀ ਕਰਦਾ ਹਾਂ। ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਕੁੱਤੇ ਦਾ ਸੁਭਾਅ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਚੱਕੀ ਚੱਟਣ ਵਾਲੀ ਆਦਤ ਜਾਂਦੀ ਨਹੀਂ, ਪਰ ਇਹ ਤਾਂ ਬੰਦੇ ਨੇ ਸੋਚਣਾ ਵੀ ਜਿਹਨੂੰ ਚੱਕੀ ਚੱਟਣ ਦੀ ਆਦਤ ਪੈ ਗਈ ਉਹਨੂੰ ਰਾਜ ਤੇ ਕਿਉਂ ਬਿਠਾਉਣ ਦੀ ਲੋੜ ਪਈ। ਸੱਪ ਜ਼ਹਿਰ ਉਗਲਦਾ ਹੈ ਤੇ ਸਿਆਣਾ ਬੰਦਾ ਨੂੰ ਦੁੱਧ ਕਿਉਂ ਪਾਵੇ, ਖੋਤਾ ਉਹਦੇ ਧੂੜ 'ਚ ਲੇਟਦਾ ਹੈ ਤੇ ਖੋਤੇ 'ਤੇ ਚੰਦਨ ਲਾਉਣ ਵਾਲੇ ਦੀ ਗਲਤੀ ਹੈ, ਖੋਤੇ ਦਾ ਤਾਂ ਕੰਮ ਹੀ ਉਹ ਸੀਗਾ। ਪੱਥਰ ਦਾ ਕੰਮ ਹੈ ਪੱਥਰ ਬਣੇ ਰਹਿਣਾ, ਨਿੰਦਕ ਦਾ ਕੰਮ ਹੈ ਨਿੰਦਿਆ 'ਚ ਡੁੱਬੇ ਰਹਿਣਾ। ਪਰ ਇਹਨਾਂ ਸਾਰੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਘਟਨਾਵਾਂ ਤੋਂ ਮਨੁੱਖ ਨੂੰ ਸਿੱਖਣ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੈ। ਇਹਨਾਂ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਚਾਹੇ ਕੋਈ ਵੀ ਹੋਵੇ, ਜਦੋਂ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਉਹਨੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਨਾਲ ਧੋਖਾ ਕੀਤਾ ਤੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਉਹਦਾ ਦੂਜਾ ਬਦਲ ਲੱਭਣ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਸੀ। ਪਰ ਅਜੇ ਤੱਕ ਮੈਨੂੰ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦਾ 98% ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਲੋਕ ਆਟਾ ਦਾਲ ਸਕੀਮਾਂ 'ਚ ਗਵਾਚੇ ਹੋਏ ਆ, ਅਤੇ ਮੈਨੂੰ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦਾ ਅਜੇ ਕਿਤੇ ਨਿਕਲਦੇ ਨਜ਼ਰ ਆਉਣਗੇ। ਇਸੇ ਲਈ ਉਹ ਜਿਹੜੀਆਂ ਮਰਜ਼ੀ ਪਾਰਟੀਆਂ 'ਚ ਜਾਣ, ਜਿਹੜੇ ਮਰਜ਼ੀ ਬਿਆਨ ਦੇਣ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਅਗਲੇ ਪਾਸੇ ਕੋਈ ਹੈ ਤਾਂ ਹੈ ਨਹੀਂ ਜਿਹਨੇ ਸਾਨੂੰ ਪੁੱਛਣਾ। ਨੌਜਵਾਨ ਕੌਮ ਦਾ ਸਰਮਾਇਆ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਲੱਗਦਾ ਨਹੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵੀ ਕੁਆਲੀਫਿਕੇਸ਼ਨ ਵੱਖੋਂ ਵੀ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਲਤਾੜਿਆ ਜਾ ਰਿਹਾ? ਨੌਜਵਾਨ ਜਹਾਜ਼ੇ ਚੜ੍ਹ ਕੇ ਬਾਹਰ ਜਾਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਚਾਹੇ ਭੈਣਾਂ ਨੇ ਚਾਹੇ ਨੌਜਵਾਨ ਨੇ, ਉਹ ਇੱਥੇ ਰਹਿਣਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਚਾਹੁੰਦੇ, ਤੰਗ ਆ ਗਏ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਲੋਕਾਂ ਤੋਂ। ਉਹ ਤਾਂ ਮਾਹੌਲ ਬਣਾਇਆ ਗਿਆ ਜੀ ਕਿ ਪੰਜਾਬ ਨੂੰ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਨਕਸ਼ੇ ਤੋਂ ਖਤਮ ਕਰਨਾ ਹੈ। ਇਸ ਲਈ ਉਹ ਕੁਝੀਆਂ ਚਾਲਾਂ ਚੱਲ ਕੇ ਪਹਿਲਾਂ ਸਿੱਖ ਰਾਜ ਬਰਬਾਦ ਕੀਤਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਉਦੋਂ ਬਾਅਦ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਵੰਡ ਕੀਤੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, ਫਿਰ ਪੰਜਾਬ ਦਾ ਜਿਹੜੀ ਆ ਸੂਬਾ ਸੀ ਉਹਨੂੰ ਸੂਬੀ ਬਣਾਇਆ ਗਿਆ, ਫਿਰ ਉਹਦੀਆਂ ਜ਼ਮੀਨਾਂ ਨੂੰ ਕਿਤੇ ਕਲੋਨੀਆਂ ਕੱਟੀਆਂ, ਕਿਤੇ ਸੜਕਾਂ ਕੱਢੀਆਂ ਅਤੇ ਕਿਤੇ ਛਾਉਣੀਆਂ ਬਣਾਈਆਂ ਗਈਆਂ, ਰਹਿੰਦੀਆਂ ਬਣਾ ਦਿੱਤੀਆਂ ਜਾਣਗੀਆਂ। ਔਰ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਾਰਸ ਬਣਨਾ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਨਸ਼ਿਆਂ 'ਚ ਗਲਤਾਨ ਕੀਤਾ ਗਿਆ, ਸਰਦਾਰਾਂ ਦੇ ਪੁੱਤ ਨਾਚਿਆਂ ਦੇ ਮਗਰ ਲੱਗ ਕੇ ਨਚਾਰ ਬਣਾ ਦਿੱਤੇ ਗਏ, ਔਰ ਉਦੋਂ ਬਾਅਦ ਹੁਣ ਜਿਹੜਾ ਇੱਕ ਇੱਕ ਸੀ ਉਹਨੂੰ ਵਿਦੇਸ਼ ਭੇਜਣ ਲਈ, ਦੇਸ਼ ਤੋਂ ਵਿਦੇਸ਼ ਜਾਣ ਦਾ ਸੱਲ ਦਲੀਪ ਵਧੀਆ ਦੱਸ ਸਕਦਾ ਹੈ। ਅੱਜ ਵੀ ਪੁੱਛੋ ਸ਼ੇਰੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਉਸ ਦਲੀਪ ਨੂੰ, ਉਹ ਦੱਸ ਸਕਦਾ ਵਿਦੇਸ਼ ਦਾ ਸੱਲ ਕੀ ਹੁੰਦਾ, ਭਗੌੜਿਆਂ ਦਾ ਦੇਸ਼ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ। ਇਹ ਮਾਹੌਲ ਬਣਾਇਆ ਗਿਆ ਅਤੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਨੌਜਵਾਨ ਸੋਚਣ ਕਿ ਪੰਜਾਬ ਆਲ੍ਹਣੇ 'ਚੋਂ ਨਿਕਲੇ ਹੋਏ ਵੋਟ ਦਾ ਵਜ਼ੂਦ ਕੀ ਹੈ, ਕਿੱਲੇ ਤੋਂ ਖੁੱਲ੍ਹੇ ਹੋਏ ਪਸ਼ੂ ਦੀ ਹਾਲਤ ਕੀ ਹੈ, ਇੱਕ ਚੱਕੇ ਦੀ ਟੁੱਟੀ ਹੋਈ ਤਾਰ ਨੂੰ ਪੁੱਛੋ ਧੁਰੇ ਦਾ ਵਜੂਦ ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਇਸ ਲਈ ਪੰਜਾਬ ਸਾਡਾ ਧੁਰਾ ਹੈ, ਇਹਨੂੰ ਜਿਉਂਦੇ ਰੱਖਣਾ ਨੌਜਵਾਨਾਂ ਲਈ ਬਹੁਤ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ, ਅਤੇ ਉਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਅੱਜ ਪੰਜਾਬ 'ਚ ਜੰਮਿਆਂ ਨੂੰ ਨਿੱਤ ਮੁਹਿੰਮਾਂ ਉਹ ਸਾਨੂੰ ਉਨ੍ਹਾਂ ਚਿਰ ਪਈਆਂ ਰਹਿਣੀਆਂ ਨੇ ਜਿੰਨਾ ਚਿਰ ਤੁਹਾਡਾ ਉਹ ਸ਼ੇਰੇ ਪੰਜਾਬ ਦੁਬਾਰਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਿਲ ਨਹੀਂ ਜਾਂਦਾ ਅਤੇ ਤੁਹਾਡਾ ਉਹ ਮੁੜ ਘਰ ਨਹੀਂ ਬਣਦਾ। ਇਸ ਲਈ ਬੇਨਤੀ ਕਰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਇਹ ਨੌਜਵਾਨੀ ਖੁਦ ਸੋਚੇ, ਜੇ ਘਰ 'ਚ ਸੱਪ ਵੜ ਹੀ ਗਿਆ ਹੈ, ਚੋਰ ਵੜ ਗਿਆ ਹੈ, ਅਤੇ ਉਸ ਚੋਰ ਨੂੰ ਫੜੋ, ਘਰ ਨੂੰ ਅੱਗ ਨਾ ਲਾਓ, ਪੰਜਾਬ ਤੁਹਾਡਾ ਘਰ ਹੈ, ਚੋਰ ਵੜੇ ਨੇ ਚੋਰ ਕੱਢ ਲਓ, ਪਰ ਚੋਰ ਚੋਰ ਕਹਿ ਕੇ ਘਰ ਛੱਡ ਕੇ ਨਾ ਭੱਜੋ, ਕਿਉਂਕਿ ਚੋਰ ਇਹੀ ਚਾਹੁੰਦਾ ਵੀ ਇਹ ਪੰਜਾਬ ਛੱਡ ਦੇਣ, ਅਸੀਂ ਇਹਨੂੰ ਦੁਨੀਆ 'ਤੇ ਨਕਸ਼ੇ ਤੋਂ ਖਤਮ ਕਰ ਦਈਏ। ਅਤੇ ਜੋ ਸਾਹਮਣੇ ਦਿਸ ਰਿਹਾ ਹੈ ਉਹ ਹਾਲਾਤ ਬਣੇ ਨੇ, ਕਦੇ ਸਾਡਾ ਨਨਕਾਣਾ ਸਾਹਿਬ ਹੁੰਦਾ ਸੀ, ਕਦੇ ਸਾਡਾ ਸਿੱਖ ਰਾਜ ਹੁੰਦਾ ਸੀ, ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਕਿਆ ਕਰਾਂਗੇ, ਕਦੇ ਪੰਜਾਬ ਹੁੰਦਾ ਸੀ। ਹਰਿਮੰਦਰ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਕੁਝ ਹੋਰ ਬਣਾਉਣ ਨੂੰ ਫਿਰਦੇ ਆ, ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਡਾਂਗ ਮਾਰ ਸਾਹਿਬ ਮੰਦਰ ਬਣ ਗਏ, ਹੋਰ ਕਈ ਘਟਨਾਵਾਂ ਵਾਪਰ ਗਈਆਂ, ਕਾਲੀ ਦੇਵੀ ਦੇ ਮੰਦਰ ਬਣਾ ਦਿੱਤੇ। ਅਸੀਂ ਮੰਦਰਾਂ ਦੇ ਵਿਰੋਧੀ ਨਹੀਂ, ਬਣਾਓ ਜੀ ਸਦਕੇ, ਪਰ ਗੁਰਦੁਆਰੇ 'ਚ ਜਦੋਂ ਕਦੇ ਮੰਦਰ ਬਣਦਾ ਹੈ, ਅਸੀਂ ਮੰਦਰ ਨੂੰ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਨਹੀਂ ਬਣਾਇਆ ਅਤੇ ਤੁਸੀਂ ਗੁਰਦੁਆਰਿਆਂ ਨੂੰ ਮੰਦਰ ਕਿਉਂ ਬਣਾਓ, ਇੱਥੇ ਸਾਨੂੰ ਦੁੱਖ ਜ਼ਰੂਰ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਇਸ ਲਈ ਜੇ ਇੱਦਾਂ ਹੀ ਚੱਲਦਾ ਰਿਹਾ ਤਾਂ ਕਿਸੇ ਦਿਨ ਨੂੰ ਇਹ ਵੀ ਆਪਾਂ ਕਹਾਂਗੇ ਕਿ ਦੁਨੀਆ 'ਤੇ ਪੰਜਾਬ ਵੀ ਹੁੰਦਾ ਸੀ ਅਤੇ ਦੁਨੀਆ 'ਤੇ ਸਿੱਖ ਵੀ ਹੁੰਦਾ ਸੀ। ਜਿਵੇਂ ਅੱਜ ਕਿਸਾਨ ਦਿੱਲੀ ਬੈਠੇ ਨੇ, ਆਪਣੇ ਹੱਕਾਂ ਦੇ ਲਈ ਬੈਠੇ ਨੇ, ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪ੍ਰਦਰਸ਼ਨ ਹੋ ਰਹੇ ਨੇ, ਇਹਨਾਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਕਿਵੇਂ ਦੇਖਦੇ ਹੋ? ਲੰਮਾ ਸਮਾਂ ਹੋ ਗਿਆ ਬੈਠਿਆਂ ਨੂੰ, 6 ਮਹੀਨੇ ਤੋਂ ਵੀ ਪਲੱਸ ਹੋ ਚੁੱਕਿਆ। ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਹ ਦੇਖਦਾ ਹੈ ਜੀ, ਜਿਹੜੀ ਭਾਰਤੀ ਸਰਕਾਰ ਹੈ ਉਹ ਇਸ ਵਕਤ ਕੇਂਦਰ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਦੱਸ ਦਿੱਤਾ ਕਿ ਮਤਰੇਈ ਮਾਂ ਵਾਲਾ ਸਲੂਕ ਅਕਸਰ ਸੁਣੀਦਾ ਸੀ ਵੀ ਕਰਦੇ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਲੋਕਾਂ ਨੇ 87% ਕੁਰਬਾਨੀਆਂ ਕਰਕੇ ਭਾਰਤ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਆਜ਼ਾਦ ਫਿਜ਼ਾ ਦਾ ਨਿੱਘ ਦਿੱਤਾ,
उन्हां दा ढिड भरन लई दिने रात मशक्कत करके अन्न दिता। अज उह अन्नदाते नूं रोलना चाहुंदे ने ते सब तो मोहरी वह पंजाब का सूबा बनिया होया है। यही कह सकांगा कि धार्मिक तौर पर, समाजिक तौर पर, राजनीतिक तौर पर, आर्थिक तौर पर सिखो तुहाडे वास्ते इत्थे कोई इंसाफ वाली जगह है नहीं जिथे खड़ के तुसी इंसाफ मंग सको। तो हुण वो माहौल जिहड़ा वा ये सानू दे रहे ने कि 1947 1984 ते हुण भी साडे किन्ने किसान मर गए, किहड़ा उत्थे गया जी, किन्ने जाके दसिया फलाने थां करोने ना मर गए, फलाने थां लाशां विछ गईयां, मनदा ही उत्थे कोई शरीर चढ़ाई कर गए। पर यही टीवी चैनलों वालियां नूं ना 1984 दे सिख कतलेआम दिल्ली च पईयां होईयां लाशां कुत्ते खांदे दिसे, ना हरिमंदर साहब ते ना किसी किसान की लाश दिसी। इसलिए इत्थे सारा कुछ इंज लगता है, वो कहिंदा है शर्म सी आती है इस वतन को वतन कहते हुए, वो गल जिहड़ी आ साडे नाल दोहराई जा रही। नरैणू महंत तो शहीदियां दे के गुरद्वारे आज़ाद करवाए गए, बड़ा कतलेआम होया, गलां दे विच टायर पा के साड़े गए, जंडां दे नाल बन्न दित्ते गए, आपां जाणदे आं भी किवें डीजल उपर पा के जिहड़ियां अग्गां लाईयां गईयां। इदां भी कदे माहौल बन सकदा है भी इन्हां तों आज़ाद कराउण लई जिन्हां नूं तुसीं नरैणू महंत आखदे हो, जो काबज हो चुके ने, अपनी सियासत भारी करी बैठे ने, कदे इदां दा घटनाक्रम भी वापर सकदा सन 84 तों बाद हुण तक? इन्हां दा घटनाक्रम तुसीं 6 जून नूं वेख सकदे हो, बादल कोड़मा 6 जून नूं हर नौजवान नूं अतवादी वेखदा जिहदे सिर ते दमाला होवे, और इन्हां दी टास्क फोर्स गुंडा ब्रिगेड डांग फेरदी है 6 जून नूं, आए 6 जून नूं फेरदी है जी, हुण वी तुसीं परसों चौथ नूं वेख ही लैणा की होणा। और उदों बाद मैं गल करां 328 सरूप महाराजियां दे इन्हां ने चोरी वेचे, इन्हां तों इनसाफ मंग रही सिख संगत 40 दिन उत्थे बह के पाठ ही कर रहे सन, उन्हां नूं किद्दां कुटिया, दमाले लाए, बाहां लत्तां भन्नियां, उंगलां हथ वढ दिते गए। साडे कोल एक सिंह अजे भी बैठा है, आ भाई करतार सिंह महाकाल, इहदा हथ वढ दिता सीगा जी, बाह वढ़ी होई सीगी, इहनूं 7 महीने लग गए, अजे तक उहदा सूत्र नहीं आया। इस तरह के कई नौजवान सीगे, एक बीबी गुरसिख दे उत्ते 25 बीबियां चाढ़ियां गईयां, उन्हूं वो कटापा किया गया जो नरैणू महंत ने किया सी। उदों वध इन्हां लोकां ने दरबार साहब उदण दफ्तर बुला के 4 घंटे बंदी बना के तसली ना कुटे ने छलियां वांग। इसलिए महंतां तों गांह चले गए ने, महंत ते कहिंदा कि मैं तां दुश्मन सी तुहाडा, पर इह तां सज्जण फकरे कौम बन के मार रहे ने, इसलिए महंतां नूं मात पा गए। नरगाड़ी जिहड़ा हैगा बेअदबी होई नूं 6 साल हो चुके ने, अजे तक इंसाफ नहीं मिलिया। कैप्टन साहब ने कहा सीगा इंसाफ दवाऊंगा, वह भी ढिल मठ करदे नजरी पै रहे ने, है ना। तो इहदे नाल हुण जिहड़ा अगला स्टैंड पंथक जथेबंदियां वल्लों बयान किया गया है भी 1 महीने का तुहानूं दिंदे आ टाइम, ने आने वाले समय के दुबारा फिर मोर्चा लाया जाएगा। पंथक जथेबंदियां बरगाड़ी दे इंसाफ लई की फैसला लैंदियां ने? गुरु ग्रंथ साहिब जी दे इंसाफ लई सिख सद्भावना दल अकाल बुंगा पंथक होका उहदा समर्थन करू, केवल गुरु ग्रंथ साहिब जी वास्ते जो भी वह प्रोग्राम उलीकणगे। और जिथों तक इंसाफ दी गल, हुण तक असीं मंत्रियां दे घरां दे बाहर कीर्तन कर चुके हैं, कुत्ता राज बहालिए फिर चक्की चट्टे उल्टी वाड़ खेत को खाई, ये शब्द किसे मंत्री दे घर दे बाहर बह के पढ़े जान, जमीर वाला बंदा तो नहीं जे बाहर निकल सकता, पर जिन्हां दियां जमीरां है नहीं जां वो कैप्टन दे इक सीरी बन के रह गए ने, मंत्री है नहीं, सीरियां तो भी भैड़े हो गए, उन्हां दियां जमीरां मर गईयां, पुलिस प्रशासन आवाज़ नहीं सुनी, हेठली अदालत भज रही है, ते मैनू कैप्टन सरकार तो कोई बहुती आस नहीं भी ये आने वाले दिनों कोई फैसला दे देगी। हुण तक
कैप्टन जेड़ा सीगा उन्ने आप इत्थों आनाकानी कीती है, बादल के बचाए ने, कदी जांच जेड़ी सीबीआई सी उन्नू बंद कर दियो, सिट बना दियो, कदे एक सिट ढा के दूजी बना दियो, यही कुछ होया। इसलिए सानू कोई उन्हां तो बहुती आस नहीं। बाकी सिख जथेबंदियां जेड़ा प्रोग्राम उलीक दिया ने गुरु ग्रंथ साहिब जी दे इंसाफ लई, उहदा असीं समर्थन करदे। विजय प्रताप तों आस कीती जा सकदी सी, लगदा सी वी कुछ ठीक होएगा। रिपोर्ट चाहे कुंवर विजय प्रताप सिंह दी होवे, जोरा सिंह मान दी होवे, जिन जेड़े बादल के गुरु ग्रंथ साहिब पढ़वा सकते ने, चोरी वेच सकते ने, जेड़ा कैप्टन उन्हां दा साथ दे सकदा आ, उन्हां दे सामने रिपोर्टां की मैंने रख दी है। हुण मंग की है, किवें ठीक होएगा ये सारा सिस्टम? नौजवानों नूं भी आना चाहिए है, इकट्ठे होकर सारयां नूं एकजुटता दे नाल गुरु ग्रंथ साहिब जी दी बेअदबी बारे खड़ना चाहिए है, मोए सरूपां दे बारे खड़ना चाहिए है। वेखो जी, साडा काम है होका देना। 7 महीनों तो बह के होका दे रहे हैं नौजवानों नूं, बजुर्गों नूं, धीआं नूं, बच्चियों नूं, मातावां नूं, भैणां नूं, कि असीं 7 महीने हो गए, 7 साल भी बह जाएंगे कोई दिक्कत नहीं, पर तुहाडे आया ही सफलता होनी है। जिस गुरु ग्रंथ साहिब जी नूं तुसीं हरिमंदर साहिब नमस्कार करन जाने हो, वह गुरु ग्रंथ साहिब जी दे पावन स्वरूप बादल क्या ने चोरी वेचे, तो इत्थे तुसीं तुहाडा सारिआं दा फर्ज बनता है। नहीं भी आओगे असी भज नहीं जाना, आ जाओगे, ये जंग तुहाडी है। ये कोई ये नहीं कि असी कोई बड़ा तगड़ा दा कोई सेहरा लैन लई बैठे हैं, बेनीफिट भी सानू मिल जाए, इदां दा कुछ नहीं हैगा। आवाज़ दिंदे हैं पंथक होके वलों, सिख सद्भावना दल वलों, गुरद्वारा काल बंगा साहिब वलों, भाई तुहाडे सारिआं दे फर्ज बनदे ने। असी बैठे हैं, सान कोई नहीं, तुसीं आए हो ते सान ये भी कोई नहीं, तुहाडे फर्ज सी, साडे भी फर्ज सी, आपां सारे रल मिल के अपना फर्ज अदा करिए, ना कि एक दूजे ते सान जिता के ते उस समय दा नुकसान करिए। बहुत बहुत धन्यवाद जी। साडे मुढ़ले फर्ज बनते हैं, साडा फर्ज ये है भी सरूपां नूं लैके इकट्ठे होईए। जद इकट्ठे होवांगे, जिवें भाई साहिब जी उन्होंने कहा भी जदों तक इकट्ठे नहीं होंगे, असीं दौड़न वाले नहीं, असीं भज्जन वाले नहीं, असीं खड़े हाँ, तो जे साडा साथ दिओ तगे तां आउण वाले समें दे विच कुछ चंगा भी हो सकता है। तुसीं देख रहे हो सुरखाब टीवी, मैं अमरप्रीत गुजरवाल।